रिस्पेक्ट एक बार क्रैक हो जाए तो प्लास्टर से नहीं, सिर्फ बिहेवियर से वापस आता है। आज समझते हैं रिस्पेक्ट को रिबिल्ड कैसे करें विथ रियल फॉर्मूला। वेलकम टू एपिसोड 5 ऑफ व्हेन रिलेशनशिप इज कंट्रोल्ड बाय योर मदर इन लॉ। मैरिज में रिस्पेक्ट तब गिरता है जब हस्बैंड की लॉयल्टी मदर के इमोशनल अप्रूवल में लॉक्ड हो जाती है और आपकी फीलिंग्स बैकग्राउंड म्यूजिक बन जाती है। बट रिस्पेक्ट वापस आता कैसे है? स्टेप 1, सेल्फ रिस्पेक्ट रीसेट। पीपल ट्रीट यू हाउ यू अलाउ देम टू ट्रीट यू। इसलिए पहले अपनी टोन, बाउंड्रीज और रिएक्शंस को रीसेट करना सीखो। अ काम बट फर्म वुमन ऑलवेज अर्न्स रिस्पेक्ट फास्टर। नंबर 2, नो टॉलरेंस लिस्ट। 3 चीजें क्लियर करो: पब्लिक डिसरिस्पेक्ट, थर्ड पर्सन इंटरफेरेंस, स्किल्ड बेस्ड मैनिपुलेशन। इन तीनों पर जीरो निगोशिएशन होना चाहिए। स्टेप 3, कंसिस्टेंट रिस्पॉन्स। नो इमोशनल रिएक्शन। जितना रिएक्ट करोगे उतना कंट्रोल उनके पास जाएगा, जितना रिस्पॉन्ड करोगे उतना कंट्रोल आपके पास। स्टेप 4, प्राइवेट पार्टनरशिप रूल। आप दोनों का इक्वेशन प्राइवेट होना चाहिए। जब हस्बैंड देखेगा कि आप रिलेशनशिप को सेफ रखना चाहते हो बट विद डिग्निटी, रिस्पेक्ट नेचुरली वापस आएगी। स्टेप 5, बिकम द स्टेबल एनर्जी। इस ट्रायंगल में सबसे ज्यादा स्टेबल एनर्जी जिसकी होती है, पावर उसके पास होता है। स्टेबिलिटी अट्रैक्ट्स रिस्पेक्ट फास्टर देन आर्गुमेंट्स एवर विल। स्टे ट्यून, क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड 6 में हम देखने वाले हैं हस्बैंड को वाइफ की वैल्यू कैसे समझाई जाए विदाउट इवन फाइटिंग। आई होप यू हैव अ ग्रेट डे।